हे एवरीवन, आज हम बना रहे थे चिकन जलफ्रेज़ी। यहाँ पे हमने बोनलेस जो चिकन था वो ले लिया, तो इनको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। उसके बाद हमने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाला था ताकि हम जो बोनलेस चिकन जो हमने कट करके रखा था ना उसको अच्छी तरह से फ्राई होने दिया जाए। फिर उसके बाद यहाँ पे हमने प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च ये 3 चीज़ें कट करके रखी थी। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया। उसके बाद जो 3 चीज़ें हमने कट करके रखी थी उसके बाद हमने उन तीनों चीज़ों को भी अच्छी तरह से यहाँ पर शामिल कर लिया और उनको मिक्स किया। उसके बाद यहाँ पे नमक वगैरह ऐड किया, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, ये बस 4 चीज़ें ऐड करनी है। नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला और हल्दी भी ऐड करी थी। उसके बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स किया और इसको थोड़ी देर के लिए जो था पकने दिया। उसके बाद फिर याद आया कि यार इसमें तो दही भी ऐड करना था, तो फिर जल्दी से दही भी ऐड किया, ज़्यादा सा दही ऐड कर लिया था क्योंकि ताकि ना दही से यार ज़रा ज़्यादा खट्टा और मज़ेदार सा बन जाता है। और चिकन में तो दही शामिल होता ही, आप सबको ही पता है। उसके बाद हमने यहाँ पे काली मिर्च ऐड कर ली थी और यहाँ पे जो चिकन जलफ्रेज़ी थी बिल्कुल तैयार हो चुकी थी, बिल्कुल बन चुकी थी। आप देख सकते हो यार इसकी शक्ल, और ये खाने में भी, दिखने में यार जितने मज़े की है ना, खाने में उतनी भी ज़्यादा मज़े की थी। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।